आलू वाला चटनी वाला ब्रेड बोल यार बोल यार प्लीज दो इमरजेंसी खड़ी की जाए ओ भाई और पड़ रहा है आलू वाला बोलो और रे लाओ की फिर हम मर रहा है ब्रेड मिलेगी चलो बैठ जाओ राजे ब्रेड काटे ब्रेड हां हम डिमांड वापसी है तो बात है वो देखो